जो देख सकते हैं चंद्र भाई हैं जो चार्जिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। ये यहाँ पे सोल्डिंग आयरन से पॉइंटों को प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। और ये देखिए कितनी बारीकी से कार्य कर रहे हैं। साथ ही ये सब काम करने से पहले हमें बहुत सारी सावधानियां बरतनी पड़ती ताकि कोई पार्ट शार्ट ना हो, ग्राहक का कोई नुकसान ना हो। सही है ना? हाँ, देख सकते हैं ऐसा काम हो रहा है। इसके अलावा आप देखिए ऋषि भाई एक डिस्प्ले से टच को अलग कर रहे हैं और उसमें नया डिस्प्ले लगाने वाले हैं। और आप देख सकते हैं अभय भाई हैं जो नया डिस्प्ले को अब डालने वाले हैं, तो उसको अब अच्छी तरह साफ़ कर रहे हैं, ग्लू को लगा रहे हैं। साथ ही यही काम है जो एक कैंप को आगे ले जाता है और हमारे सभी कैंप के लोग इस काम को अच्छी तरह कर रहे हैं।